अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपको ना अपना जो मुर्गियों का सेटअप है वो दिखाता हूँ। सबसे पहले ये देखें, मेरे पास एक मुर्गी है जिसके 3 बच्चे हैं। ये तकरीबन 4-4 मंथ के हो चुके हैं। दूसरे नंबर पे एक और मेरे पास मुर्गी है जिसके ना मुर्गी की तरह कील है। ये आप चेक करें, क्वालिटी माशाल्लाह बहुत अच्छी नस्ल की है ये मुर्गी। तो इसके तकरीबन 6 बच्चे थे जो मैंने ना एक और मुर्गी है उसके पीछे लगा दिए थे, उसके 8 बच्चे थे। लास्ट मुर्गी जो है वो ये है मेरे पास, जिसके पीछे ना 8 बच्चे इसके हैं और 6 बच्चे जो हैं वो कील वाली मुर्गी के हैं, वो भी मैंने इसके पीछे लगा दिए थे ताकि एक मुर्गी की बच्चों की केयर करे। अगर आपको मेरा सेटअप अच्छा लगा है, छोटा सा सेटअप है अभी फ़िलहाल, तो मैं ना बड़ा भी इसे करूँगा। बस आप सब भाइयों की ना सपोर्ट की ज़रूरत है मुझे, तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि मैं आपके लिए अच्छा से अच्छा कंटेंट बना सकूँ।